नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गीता रसोई में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सर्दी का सीजन आ गया है और बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं, यानी सारे बच्चे होते हैं कि बच्चों को खांसी, जुकाम और चेस्ट में बलगम जमा होना, छींकें आना बच्चों के, और गले से खर खर की आवाज़ आना, और बच्चों का जो ये चेस्ट है तो बड़ी लंबी लंबी बच्चे सांस लेने लगते हैं, सांस जैसी रुकने लगती है और खर्राटा बच्चा लेने लगता है। बच्चे की पेरेंट्स जो खांसी है वो बंद नहीं होती है तो बच्चे को जुकाम बहुत जल्दी पकड़ता है और बच्चे के गले से खर खर की आवाज आने लगती है और बच्चे के चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है तो हमको नेबुलाइजर भी कराना पड़ता है। पेरेंट्स, आज हम आपको विंटर स्पेशल मसाज करने का तरीका बताएंगे कि किस तरीके से आपको अपने बच्चे को करना है, और जब आप करेंगे तो बच्चे को ना जुकाम होगा, ना खांसी आएगी, ना बच्चों को सीने में जो चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है, बच्चा काफी परेशान हो जाता है। हमको ये विंटर स्पेशल मसाज बच्चों की कैसे करनी है, किस तरीके से करनी है, कौन सा ऑयल लेना है, तो ये हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले है तो हमको सरसों का तेल लेना है, और तेल में 4-5 कलियां जो हैं ये तो आप रोज के लिए बना लीजिए, ये तो आप उसको ज़्यादा बना लीजिए तो स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो सरसों का तेल लेना है। अगर हमको कम बनाना है इसको बनाने का तरीका, तो हमको मस्टर्ड ऑयल लेना है। मस्टर्ड ऑयल में हमको 4-5 जो दाने होते हैं तो वो लहसुन के डालने होते हैं, कलियां छील करके उनको डालें, और थोड़ी सी अजवाइन डालें और उसको गर्म कर लें। जब वो तेल गर्म हो जाए, यानी कि जो उसका लहसुन और अजवाइन का बिल्कुल रंग उसमें आ जाए तेल में, तब उसको उतार लें। उतारने के बाद उसको ठंडा कर लें, यानी इतना उसको ठंडा करें कि जैसे कुछ हल्का सा गुनगुना होना चाहिए। उसको अपने हाथ से देख लीजिए कि मतलब ये बच्चे की त्वचा जलेगी तो नहीं, तो वो आप चेक कर लीजिए। और चेक करने के बाद हल्का सा गुनगुना तेल से बच्चे की मसाज, माय डियर पेरेंट्स, हो गया विंटर मसाज स्पेशल तेल, कि इसको केवल सर्दियों में ही आपको बनाना है। अब विंटर स्पेशल मसाज आपको बच्चे के लिए कैसे करनी है, बच्चे के शरीर में कैसे करनी है, बच्चे को विंटर में कैसे मसाज करनी है। पहली बात तो बच्चे को बंद में मतलब मसाज करें, बच्चे को हवा में बिल्कुल भी ना मसाज करें, और बच्चे को मसाज करने में धूप में करें। अगर धूप अच्छी है तो अच्छी धूप में करें। आपको दिन में रेगुलर मसाज तो करनी ही करनी है, और बच्चे को धूप भी दिखाना है, क्योंकि धूप दिखाने से विटामिन डी की बच्चे को कमी नहीं होती है। और जो रात की मसाज बच्चे के लिए करना है तो उसी तेल से उसको हल्का सा गुनगुना तेल कर लें, गुनगुना, और बच्चे के ये हाथों की हथेलियों में, और ये जो बच्चे के नेल्स होते हैं इनमें, नेल्स में भी और यहाँ भी बच्चे के मसाज करें। और जो पैर के पंजे होते हैं तो उनके तलवे में और नेल्स में मसाज बच्चे के करें। और बच्चे के चेस्ट में भी आपको मसाज पेरेंट्स करना है। बच्चे के कपड़े नहीं आपको उतारने हैं, हल्का सा ऐसे हाथ लेकर के थोड़ा सा ऑयल लगा करके और अंदर से ही बच्चे की हल्की सी चेस्ट में मसाज कर दें। और बच्चे के जो हेड होता है बच्चे के, तो बच्चे के हेड में आप रेगुलर दिन में भी जब मसाज करें तो अच्छी तरीके से हेड में बच्चे के तेल लगाएं, और रात में भी थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना तेल करके गुनगुना बच्चे के हेड में जरूर से जरूर लगाएं। और बच्चे की अगर नोज ब्लॉक है तो बच्चे की नोज में एक बूंद मस्टर्ड ऑयल बच्चों की नोज में एक बूंद करके बच्चों की नाक में डाल दें। बच्चे की जो खांसी है तो बच्चे की खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी, और ये चेस्ट में करने से बच्चे के चेस्ट का बिल्कुल बलगम जो है पोटी द्वारा या उल्टी द्वारा निकल जाएगा, और बच्चा आपका बिल्कुल हेल्दी रहेगा। रात के लिए हमने बच्चे की मसाज के लिए जो पॉइंट्स बताए हुए हैं, तो अगर आप उनको पे तेल लगाएंगी नेल्स में, हाथों में, तो वो जो बच्चों के सर्दी पहली बात तो होगी नहीं। अगर बच्चे के सर्दी लगी है तो वो सारी सर्दी तेल सोख लेता है। तो पेरेंट्स प्लीज, जिस तरीके से हमने आपको बताया है कि इस तरीके से तेल बना करके नाइट में बच्चे की मसाज करना है, तो उसी तरीके से आप करिए नेल्स में और ये हथेली में और पैर के पंजे और चेस्ट में। एक बूंद बच्चे की नोज में डालने से बच्चे को कभी भी सर्दी के प्रति कोई बीमारी नहीं रहेगी। ऐसे ही हमारे प्यारे नन्हे मुन्नों से जुड़ी हुई अच्छी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर से जरूर कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो
तो लाइक कीजिएगा और दूसरों से शेयर कीजिएगा।